Hello students, myself Pankaj Sharma from Praxis Vidyapeeth Rudhauli Basti. Today this topic is related to the SST, the nation Nazis and the rise of Hitler, a part 2. In this lesson, in the first lecture you have studied about the First World War, in which the world parted into two groups. One is the Allies group and second is the Germany and its friends countries. And in that war, Germany waged a genocidal war. I had explained before what is the genocidal war, the war in which a large number of people devastated, clashed. That is called a genocidal war. And this is the main motto of the Hitler and the Germany, that he belonged to the superior race of the world. So only the person who belongs to the superior race, they are able and they are responsible to live in the country and use the all natural and the man-made articles and all the luxuries of the life. So this idea make him so much cruel, and I have already told in that lecture that 6 million Jews had been killed, and 2 lakhs Gypsies, 1 million Polish civilians, 1700 Germans. So in this whole graph is nearly 10 lakhs plus people are assassinated, are clashed, are slayed by the war. But what is the result of this war? We study about in this topic, birth of the Weimar Republic. This topic we take that the Germany, a powerful empire in the early years of the 20th century, for the First World War, 1914 to 1918, alongside the Austrian Empire and the against the Allies. Allies, England, France and Russia, all joined the war enthusiastically, hoping to gain from a quick victory. The First World War, the countries who are involved in it, they think that it lasts very soon. But little they realize that the war would stretch on eventually during Europe or its resources. They cannot imagine, they cannot think about that this war must be increased more and more, not on the women, but also on the resources, natural resources. They are also devastated, they are also destroyed. Germany made initial gains by occupying France and Belgium. France and Belgium occupied by the Germany in that war. However, the Allies is strengthened by the US entry in 1917. But during this period, in 1917, US, United States of America, is also engaged in that war on the behalf of the Allies parties, Allies countries. Allies countries means England, France and Russia. Inke saath kon mil gaya? US bhi mil gaya. Or then the whole face of the war turned out. अभी तक जर्मनी विजय प्राप्त कर रहा था, लेकिन अब क्या हुआ? अब यूएस के आने से एलाइज कंट्रीज की पावर, ताकत बढ़ती चली गई और जर्मनी को डिफीट का मुंह देखना पड़ा. द डिफीट ऑफ द इम्पीरियल जर्मनी एंड द एबडिक्शन ऑफ द एम्परर गिव एन अपॉर्चुनिटी टू पार्लियामेंट्री पार्टीज टू रिकास्ट जर्मन पॉलिसी. द जर्मन किंग वॉज असैसिनेटेड, was killed, Germany was defeated. So the another parties of the Germanies have got the time to reconstruct the new policies for the German people. A National Assembly met at Weimar. Weimar kya hai? Weimar ye wahan ki ek place ka naam hai jahan pe sari partiyan mil karke ek naya memorandum, ek naya रूल और कानून
बनाने का प्रयास किया था और वहाँ जर्मनी को रिपब्लिक के रूप में फॉर्म करने का प्रयास किए थे। तो डिप्यूटीज वेयर नाउ इलेक्टेड टू द जर्मन पार्लियामेंट आर रीच ए स्टेज ऑन द बेसिस ऑफ द इक्वल एंड द यूनिवर्सल वोट्स कास्ट बाई ऑल एडल्ट इंक्लूडिंग वुमेन। जर्मनी में पार्लियामेंट का चुनाव कराया गया और आपको फ्रांस की क्रांति याद होगी कि फ्रांस की क्रांति इसी बेसिस पे शुरू ही हुआ था कि वहाँ पे सभी लोगों को समान अधिकार, वोटिंग का मेन पॉइंट क्या था, वोटिंग का अधिकार होना चाहिए और स्पेशली ह्यूमन मस्ट ऑल्सो इंक्लूड इन देम। जर्मनी के राजनेताओं ने इस चीज़ की गलती नहीं किया, उन्होंने वोटिंग का अधिकार सभी लोगों को दिया और स्पेशली वोमेंस को उसमें इंक्लूड किया कि एज वेल एज द मैन एंड द वोमेन बोथ वेयर रिस्पॉन्सिबल टू वोट, दिस राइट कैन नॉट बी स्नैच बाय देम। दिस रिपब्लिक हाउएवर वॉज नॉट रिसीव वेल बाई इट्स ओन पीपल लार्जली बिकॉज ऑफ द टर्म इट्स वॉज फोर्स टू एक्सेप्ट आफ्टर जर्मनीज डिफीट एट द एंड ऑफ द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। बट दिस काइंड ऑफ रिपब्लिक, जो रिपब्लिक यहाँ पर इन लोगों ने फॉर्म किया, इनके ऊपर एलाइज कंट्रीज का इम्पैक्ट ज़्यादा था एंड ड्यू टू द दिस इम्पैक्ट द जर्मन पीपल कैन नॉट एक्सेप्ट इट लार्जली, ऑल्दो दे आर कंपेल्ड, जब उनको कंपेल किया गया, बट जब कोई चीज़ हर्ड से एक्सेप्ट होता है तो वो सही तरीके से काम करता है। तो जो रिपब्लिक इनको दिया गया, रिपब्लिक के जो पावर इनको दिए गए यहाँ की जनता को, जनता ने उस पावर को एक्सेप्ट नहीं किया। द पीस ट्रीटी ऑफ वर्सेली विद द एलाइज वॉज ए हार्स एंड द ह्यूमिलिटेटिंग पीस। जो ट्रीटी हुई थी, ट्रीटी मीन्स होता संधि, शांति की संधि, वर्साई की संधि हुई थी, वर्सेलाई की, उसमें क्या था, टोटल पॉइंट्स जो है एलाइज कंट्रीज के ऊपर रखे गए थे। जर्मनी लॉर्ड्स इस ओवरसीज कॉलोनीज, उसमें क्या था उस ट्रीटी में, ओवरसीज समुद्र के किनारे की जितनी भी कॉलोनीज थे जर्मनी उसे लॉस्ट कर गया, ये सब किसके पास चले गए, एलाइज के पास चले गए। द टेंथ ऑफ इट्स पॉपुलेशन, अपने उस पॉपुलेशन का 10%, दसवां भाग वो एलाइज कंट्रीज में चले गए। 13% ऑफ इट्स टेरिटरीज, और जिसके टेरिटरीज थे, केंद्र शासित एरियाज थे, 13% वहाँ से निकल गए इनके। 70% ऑफ इट्स आयरन, आयरन की जो खाने इनके अंदर थी, मैंने पहले ही बताया कि इस वार का इफेक्ट, जो लोग इसमें इन्वॉल्व हुए उनको ये लगता था कि ये वार बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा, जब 1914 में ये वार शुरू हुआ, लेकिन ये वार इतना लंबा खींचा और केवल मानव के ऊपर नहीं रह गया बल्कि जितने भी रिसोर्स थे, चाहे वो नेचुरल हों या मैन मेड हों, उन सारे रिसोर्सों को डिस्ट्रॉय करने या उसे एक्वायर करने की होड़ लग गई। और यूएस के आने से यूनाइटेड स्टेट के आने से एलाइज कंट्रीज और पावरफुल हो गई और उन लोगों ने जर्मनी पे विजय प्राप्त किया। हारने के बाद जर्मनी को संधि करनी पड़ी और उस संधि में समुद्र के किनारे के जितने भी कॉलोनीज थे वो कॉलोनीज चले गए, लगभग 13% और इनके जो टेरिटरीज थे वो पार्ट निकल गए, 75% जो इनके कोल माइंस थे और आयरन के माइंस थे, 26% कोल माइन एंड 75% आयरन माइंस, ये इनके हाथ से निकल गए। पोलैंड, डेनमार्क एंड लिथुआनिया, फ्रांस, ये भी चला गया इस एलाइज से। द एलाइड पावर्स डेमिलिटराइज्ड जर्मनी टू वीकन इट्स पावर, और इससे क्या हुआ कि जो एलाइज था, जो रसिया, इंग्लैंड और फ्रांस, इन लोगों ने इसके पावर को पूरी तरह से काट के रख दिया। द वार गिल्ट कल्क क्लास हेल्ड जर्मनी रिस्पॉन्सिबल फॉर द वार एंड द डैमेज द एलाइड कंट्रीज सफर्ड, और वार का पूरा कारण, पूरा जिम्मेदार जर्मनी को ठहराया गया और जर्मनी को इस चीज़ के लिए कंपेल किया गया कि जो भी नुकसान हुआ है वो नुकसान ये एलाइज कंट्रीज को प्रदान करें।
और कंपेंसेशन के रूप में 6 बिलियन डॉलर की मांग की गई। द एलाइड आर्मीज आल्सो ऑक्यूपाइड द रिसोर्स रिच राइन लैंड फॉर मच ऑफ द 1920s। मैनी जर्मन हेल्ड द न्यू वीमार रिपब्लिक रिस्पॉन्सिबल फॉर नॉट ओनली द डिफीट इन द वार बट द डिसग्रेस एट वर्सेलीज। और जर्मनी के जो नागरिक थे, जो सिटीजन्स थे, वो मानते थे कि जो नया रिपब्लिक बना जर्मनी में, इस संधि के लिए वो जिम्मेदार है और सारी चीज़ें जो हमारे देश के नुकसान हुई उसका जिम्मेदार वो है। इसीलिए ये न्यू रिपब्लिक को इन लोगों ने, इस बीमार रिपब्लिक को इन्होंने नॉट एक्सेप्ट। इसको एक्सेप्ट नहीं किया, यानी ये सरकार फेल हो गई। अब देखते हैं सेकंड पॉइंट पे। अभी तक तो आपने देखा कि वीमार रिपब्लिक, वीमार नामक स्थान पे जर्मन सेना के हारने के बाद वहाँ के पॉलिटिकल पार्टीज, वहाँ के पॉलिटिकल लोग मिलकर के एक रिपब्लिक का फाउंडेशन किए। उस रिपब्लिक में लोगों को वोटिंग का अधिकार दिया, जिसमें वुमेन्स को भी राइट था। लेकिन एलाइज के साथ वर्सेलीज की संधि करने के बाद इनकी बहुत ज़्यादा असम्मानजनक संधि की शर्तों को स्वीकार करना पड़ा, जिससे कि जर्मन जनता बहुत नाराज हुई। और इस नाराजगी का ये परिणाम निकला कि इस सरकार को जनता ने नकार दिया। व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ वॉर? इफेक्ट ऑफ वॉर, वॉर का इफेक्ट क्या पड़ा, इस पॉइंट पे बात करते हैं। द वॉर हैड अ डिवास्टेटिंग इम्पैक्ट ऑन द एंटायर कॉन्टिनेंट, बोथ साइकोलॉजिकल एंड फाइनेंशियल, मानसिक रूप से भी और आर्थिक रूप से भी। इस वॉर ने उस पूरे कॉन्टिनेंट में, यूरोपियन कॉन्टिनेंट स्पेशली जर्मनी एंड ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस एंड रशिया, इस पूरे कॉन्टिनेंट में बहुत ही बड़ा इंपैक्ट डाला, बहुत ही बड़ा प्रभाव डाला। फ्रॉम द कॉन्टिनेंट ऑफ द क्रेडिटर्स